भाई असली इनोवेशन किसे कहते हैं? वो हमें सैमसंग और एप्पल से नहीं बल्कि एचपी से सीखना चाहिए। पर वो कैसे, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। फिर जहाँ ज्यादातर ब्रांड बल्कि पीसी और लैपटॉप की रेस में भाग रहे हैं, वही एचपी ने एक ऐसा कीबोर्ड बनाया है जिसके अंदर लिटरली पूरा कंप्यूटर फिट है। और ये कोई मजाक नहीं है, एचपी ने सच में इलाइट बोर्ड G1A के नाम से एक कीबोर्ड बनाया है जिसके अंदर कूलिंग फैन, इनबिल्ट रैम एंड राइजन का AI प्रोसेसर है। इवन इसके अंदर इनबिल्ट माइक्स भी है और इसे यूज करने का ट्रिक भी सिंपल है। बस इसे किसी भी मॉनिटर के साथ कनेक्ट करो और फिर अपना पूरा कंप्यूटर सिस्टम रेडी हो जाएगा। ये क्रिएटिविटी बेसिकली उन लोगों के लिए है जो क्लीन सेटअप रखना पसंद करते हैं। वैसे आपको क्या लगता है, ये एचपी का कोई मार्केटिंग गिमिक है या कीबोर्ड का फ्यूचर? कमेंट में जरूर बताओ।